एक दिन एक कछुआ दरिया के किनारे सूरज की रोशनी में आराम कर रहा था। अचानक उसे अपनी मंजिल याद आई। उसे एक दूर के तालाब तक जाना था जहां उसके दोस्त रहते थे। कछुआ आहिस्ता आहिस्ता चलने लगा, मगर रास्ता सख्त और लंबा था। कई जानवर उस पर हंसे, कहा, तुम कभी नहीं पहुंचोगे। कछुआ मुस्कुराया और बोला, सब्र और मेहनत से सब मुमकिन है। वह रुका नहीं, हर दिन थोड़ा आगे बढ़ता रहा। कई दिनों बाद वह बालाखिर तालाब तक पहुंच गया। उसके दोस्तों ने उसका शानदार इस्तकबाल किया। कछुए ने साबित किया कि सब्र और मुस्तकिल मिजाजी से बड़ी मुश्किल को भी शिकस्त दी जा सकती है। यही सब्र उसकी सबसे बड़ी ताकत थी।